जिसमें बोल रहे हैं खेसारी को राजद ने जब्ती कर दिया छपरा विधानसभा से। तो कुछ लोग बोल रहे हैं कि वो नचनिया है। अच्छा, मैं ये कहना चाहता हूँ जो बीजेपी में है, रवि किशन क्या है, क्या थे पहले, मनोज तिवारी क्या थे, पवन सिंह क्या है, और बहुत बहुत कलाकार पड़े हुए हैं बीजेपी में। वो क्या है, वो नचनिया नहीं है। एक बंदा अकेला लड़ रहा है, इतने बंदे निरहुआ क्या है, निरहुआ भी तो नचनिया है। तो पॉलिटिशियन के बातों पे ध्यान